बहुत दिनों से वीडियो नहीं आई थी और आप भी सोच रहे होंगे कि भाई ये इंसान कहाँ गायब हो जाता है। गायब कहीं नहीं हुई थी, कुछ ऐसी चीज़ें चल रही थी, आप ब्लॉग में देख ही लोगे, जो भी मैंने बकवास की वो सुन लेना। बाय द वे दिस इज़ अ मिंत्रा ऑर्डर गाइस, अनबॉक्सिंग, जिसका अनबॉक्सिंग मैं पहले ही कर चुकी थी क्योंकि मुझे रात को ही ये डिलीवर हुआ था तो बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि अंदर क्या होगा, मतलब क्या होगा तो पता है अंदर कैसा होगा। तो ये बाय द वे मैंने अपने बर्थडे के लिए ऑर्डर की थी, जो मैं आपको बता दूं बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं थी। तो आप इसे तो समझ लो अ कंप्लीट